कहना कहना भाई लोग वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। हमारे आप लोग का सबका स्वागत है भाई। तो आज भाई बहुत दिनों के बाद फिर से और एक बार मौसम ब्लॉग कैसा से आए हो भाई। तो ऐसा इसको इग्नोर करो भाई, ये थोड़ा टाइम के लिए लगा दो भाई। तो ये कैसा लग रहा है भाई, ये लगा हुआ था भाई बोलने से बस ये बस टाइम से लगाया हूँ। तो हमको जाना है लेफ्ट, रोड खाली मिलेगा तो मैं पहलूँगा, ऐसा नहीं है कि मैं रोड नहीं मिलेगा तो नहीं पहलूँगा भाई। थोड़ा सा रास्ता को फोकस करके भाई मैं रेकमेंड नहीं कर रहा हूँ कि हम लोग ऐसा करो भाई। तो देख के चलाओ गाड़ी वगैरह। तो इस रोड पे है भाई। ये वाला बाइक का कुछ अलग ही मजा है भाई, राइडर बाइक। एनएच रोड का क्या हाल हुआ है देखो भाई, कितना बड़ा गड्ढा। कोई आएगा तो डायरेक्ट ऊपर जाएगा भाई। चलो ऊपर कल का है मजा ला रोन कहीं ला कहीं गुलबे घंटा है लोग। चलो अभी चलते हैं फिर अपना डेस्टिनेशन का और एक भाई। तो चलो भाई मैंने बाहर में तो देखी परवादा किसी आप मोर हीरोइनी देख खड़ी थे यार। क्या बोल जो भाई सुमलपुर झालमुड़ी भी थोड़ा खाना चाहिए भाई। दियो तो दू जगह दियो देखो ना देखो क्या करू नहीं जो काम करने जीवा जो छे याते ठीक है जोगा जीवी कहला बेले जोउतिली माँ हो जाई थी तुझे माँ नहीं जाए कहीं काम पड़ी ला बेले सिगरेट उठे पियाबो ना किसी नहीं दो अरे आईफोन है चल बाबू। यो गाइस हेलो हेलो, हम इधर आ रहे झालमुड़ी खाने के लिए। बे हीरो हेट आनी है लुकी हीरो हेट एक्शन 3 ओ यार कितना चुद्दी लगा। रुक ओ यार किस कदर की मैं रेंडी। तो भाई लोग देखो अपना एनएस कुछ ऐसा दिखता है भाई, क्या मस्त लग रहा है ना भाई। एक बार वाइड एंगल से दिखाते हैं भाई, देखो मजे भाई। तो चलो भाई इधर से निकलते हैं भाई। देखो भाई लोग मिल गए तो कैसे कैसा हो जाता है भाई है। हाँ ठीक है आसबो कि तुई निजो मोर जीव होला जन्नत रे ठीक है जन्नत ठीक बोझे नहीं बनवा स्मोकेट इरा एसेंस करि पूरा गाड़ी पूरा खिचवा से स्मोकेट चेंज करके लिखा है। ना जान हो बाहर सुना ना जान चल हो ठीक है। मस्त रोड है यार। रोड पे
चालू हाय हो होय आजी काय? तुला लुला अटकाने उठिबो हे? दत्ता बाहरी जायचा कणे कणे आजी तुला लुला अटकाने रास्ता दिने उठिबो दत्ता बाहरी जी पैसा ठीक ଅଛି ओके 0.9 तो पानी सोख गया भाई उतरावा भाई दिखाने में उतरामा पे गाड़ी देखो तो ऐसे सुंदरी कोलिया ने पाई से यार कि मस्त लोकेशन पे आया है देखो पता होगा सबको कौन सा लोकेशन है भाई उड़ीसा का सबको मालूम है तुमको मेरे को मालूम है भाई सबको पता है भाई मेरा हिंदी पे मत जाना भाई हंस जाओगे अरे यार हंस जाओगे क्या सब हंस गए भाई मेरे हिंदी पे ओ भाई साहब इधर मैं R15 लेके आया था एक बार मेरा भैया का तो इधर से रास्ता कौन सा है इधर जाएंगे इधर जाएंगे वही इथी हमके है ना जुआर से डोंगाने ना है राइट की तो भाई ग्रीनी भाई डायरेक्ट 0 अभी आज डेट है कौन सा डेट है भाई आज 14 तारीख है आगे हम जाएंगे किधर रास्ता है देखते हैं भाई कितना दूर जा सकते हैं ये भाई साहब मस्त जगह है पूरा ग्रीनी भाई अबे इधर से तो रास्ता नहीं है और जगह इधर से तो रास्ता नहीं है ब्रो उधर जाना पड़ेगा फिर तो हाँ चलो उधर जाते हैं तो भाई इधर रोड नहीं है तो उधर से जाना पड़ेगा फिर इधर राइट कट मार जाएगा तो भाई है ये पहला रोड चेक करे लगा घुट्टी यही गले सरी लगा इधर एक बार रखा जाएगा इस चलो उतर तो रोड की चेक कर रहा है ये मां गहरी शोर करवाने तो इधर रखते हैं भाई देखो यार क्या ग्रीनी है यार मस्त अभी वीडियो शूट करा जाएगा देखो अपना अल्फा भाई इधर है अपना अल्फा बेबी ये खुल गया थोड़ा इसको बांध लेते हैं यार देख भाई जगह देखते हैं घंटा एक बार हम जगह चेक कर लेते हैं भाई जाएगा आगे जीवा भाई लोकेशन देखो यार क्या मस्त लग रहा है ना भाई मेरा अल्फा इधर एक बार चेक करो यार क्या खूब लगता है यार इधर वाला साइड एंगल चेक करवाते हैं आपको देखो भाई